Hello everyone, welcome to Free Study. So let's get started with 27 August 2019 current affairs. And if you are new to the channel, don't forget to subscribe and press the bell icon. So first question is, which organization has acquired 49% stake in Kishori Biyani led Future Coupons Limited recently? So the correct answer is Amazon. Amazon ne 49% stake kharide hai Kishori Biyani led Future Coupons Limited ke andar, and this is for an undisclosed amount, and Amazon ne equity investment ki hai, means equity shares mein investment ki hai, and it will have both voting shares as well as non-voting shares. So with this, jo Amazon hai, unke 3.6% stake ho jayenge Future Group ke andar. Okay, Microsoft and Dash partners to forward advanced AI skilling in India. So Microsoft ने Indian School of Business के साथ मिलकर एक vision देखा है and for an AI improved India, means artificial intelligence skilling India के लिए, ताकि artificial intelligence digital labs भी open हो सके, and they both will collaborate. Okay, दोनों collaborate करेंगे and they will work for the best. Which organization has instituted the 35th Smart Policing Awards at Homeland Security 2019 conference in New Delhi? So the correct answer is Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries, that is FICCI. Jo Union Minister hai state ke for the Ministry of Development of Northeastern Region, jo hamara country hai uska jo northeastern region hai uske development ke liye jo union minister hai wo hai Jitendra Singh, and Jitendra Singh ne present ki hai 35th Smart Policing Awards jo ki diya gaya hai FICCI ko, that is Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. And this was a conference jo ki Homeland Security conference thi, New Delhi ke andar hui thi. And basically dekhi, inhone best practices ki policing ke andar, that's why inhe ye award diya gaya hai. PM Modi ne abhi ek rupay card launch kiya hai. So in which of the among of the Gulf countries? So that, yes, UAE, Bhutan mein bhi kiya hai and UAE mein bhi kiya hai. 24 August ko UAE mein kiya hai at Emirates Place Abu Dhabi. And with this, UAE जो है वो पहली गल्फ कंट्री बन गई है जहाँ पर इंडियन रुपए कार्ड लॉन्च किया गया है. Who presented the 4th edition of annual Anubhav Awards 2019? So yes, again the correct answer is Jitendra Singh, जो यूनियन मिनिस्टर है स्टेट के, इंडिपेंडेंट चार्ज है फॉर द मिनिस्ट्री ऑफ डेवलपमेंट ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन एंड मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस, मिनिस्ट्री ऑफ पर्सोनल पब्लिक ग्रीवेंसेज एंड पेंशन, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी एंड स्पेस, डॉक्टर जितेंद्र सिंह. इन्होंने 4th एडिशन ऑफ एनुअल अनुभव अवार्ड्स दिए हैं एंड ऑब्वियसली दिस वॉज ऑर्गेनाइज बाय द डिपार्टमेंट ऑफ पेंशन एंड पेंशनर्स वेलफेयर, मिनिस्ट्री ऑफ पर्सोनल, एंड इट वॉज हेल्ड इन न्यू डेली. इसके अंदर कौन कौन विजयी रहा, 7 अवार्ड्स दिए गए, विनर्स कौन कौन रहे, जे एन मोंगल, ओके, जो DRDO से बिलोंग करते हैं, सीताराम हिमरल, एस कनागराज, देन मदन गोपाल, देन मिस्टर मिसेस शिप्रा शर्मा, ओके, देन डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट सर्विस के बशीर अहमद काजी, एंड एट लास्ट सुरेश एन. ओके, सो ये सब है, आप बस मेन याद रख लीजिएगा कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 7 अवार्ड्स दिए हैं. किस कंट्री ने, विच कंट्रीज नेशनल डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी वॉज सस्पेंडेड फॉर 6 मंथ्स बाय द वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी ड्यू टू नॉन कन्फर्मिटीज विद द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑफ लेबोरेटरीज. सो वर्ल्ड की जो एंटी डोपिंग एजेंसी है उसने किस कंट्री की नेशनल डोप टेस्टिंग लेबोरेटरी को सस्पेंड कर दिया है 6 महीने के लिए, क्योंकि वो अपने स्टैंडर्ड्स पर, जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं, उनको कंफर्म नहीं कर पाई. सो द करेक्ट आंसर इज इंडिया, एंड दिस इज वेरी बैड फॉर अस कि फ्रॉम 20 अगस्त 2019 से ये इफेक्ट में आ चुका है एंड वी हैव नॉट बीन एबल टू कन्फर्म विद द इंटरनेशनल स्टेट ऑफ लेबोरेटरीज. Critical components of India's Gaganyaan mission to be supplied by which of the following country? So the correct answer is Russia. India जो है वो Russia से काफ़ी दिनों से बात कर रहा है ताकि space sector के अंदर cooperation बना रहे,
एंड इंजीन टेक्नोलॉजी एंड आप बोल सकते हैं इंडिया का जो पहला ह्यूमन स्पेस मिशन है गगनयान, जो कि 2021 के लिए बनाए रखा हुआ है. एंड अकॉर्डिंग टू रॉस कॉसमोस, दिस इज़ रॉस कॉसमोस, अकॉर्डिंग टू रॉस कॉसमोस दैट इज़ रशियन स्टेट रन स्पेस कॉरपोरेशन. एंड एक टॉप लेवल की मीटिंग हुई रशिया एंड इंडिया के बीच में रिगार्डिंग द मिशन कॉपरेशन. बट येस देट इज़ सम प्रॉब्लम्स एंड वी आर गोइंग टू ट्रेन द 4 इंडियंस एज वेल. द नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी ऑफ इंडिया प्रोजेक्ट टू डेवलप अ फ्रेमवर्क ऑफ वर्चुअल रिपोजिटरी ऑफ लीडिंग रिसोर्सेज वॉज लॉन्च बाई द मिनिस्ट्री ऑफ. सो ये हमारे HRD मिनिस्टर हैं एंड HRD मिनिस्टर हैं जिन्होंने लॉन्च की है नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी, ताकि एक वर्चुअल रिपोजिटरी मिल सके लर्निंग रिसोर्सेज के लिए. एंड ये मीन्स आपने सुना होगा NMEICT, ये आपका UGC सिलेबस के अंदर भी है, दैट इज़ नेशनल मिशन ऑन एजुकेशन थ्रू इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी. इसके अंडर इसको लॉन्च किया गया है. 3 करोड़ से ज़्यादा डिजिटल रिसोर्सेज अवेलेबल होंगे इस नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी के अंदर. एंड इस नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी को उमंग ऐप के साथ भी कोलैबोरेट कर दिया गया है. वट इज़ द मैक्सिमम लिमिट ऑफ द एंटिटी फॉर होम कॉरपोरेट टैक्स विल बी ग्रेजुअली कट टू 25%. सो द करेक्ट आंसर इज 400 करोड़ कंपनीज़ के लिए. एंड फॉर ओवर अगर 400 करोड़ से ऊपर का उनका टर्नओवर रहता है तो उनका जो कट ऑफ है वो 25% तक कर दिया गया है. मीन्स उनको एक तरीके से थोड़ी सी सब्सिडी देने की कोशिश की है. Which country awarded Prime Minister Narendra Modi the King Hamad Order for the of the Renaissance? So the correct answer is Bahrain. And Prime Minister Narendra Modi ko inhone ye award diya hai. And this is for the recognition because of the bilateral relations jo Narendra Modi ji ne banane ki koshish ki Gulf nation ke saath. But yes, Narendra Modi ji ye pehle Indian Prime Minister hain jo Bahrain gaye and unhe ye honor diya gaya. Who headed the committee that recommends the ease of credit, marketing, technology, delayed payments, etc. So the correct answer is UK Sinha Committee. UK Sinha Committee के recommendations पर, means UK Sinha की जो committee है उसने recommend किया है कि credit को देना, marketing करना, technology, delayed payments, ये सब 30 days के अंदर अंदर काम होने चाहिए. Name the company which has launched its first artificial intelligence chip, Spring Hill. So the correct answer is Intel Corp. Intel Corp ने अपना latest processor Spring Hill launch किया है और जिसका नाम है Nervana NNP, that is Neural Network Processor. And yes, it is the high performance chip रहेगी. And ये means कहाँ इसको launch किया गया, at the Stanford University of California, US, and it is the first Intel AI chip. India की नहीं, Intel की ये पहली artificial intelligence chip है. PM Modi announces to celebrate Dash as a month of nutrition. So the correct answer is September. Prime Minister Narendra Modi ने अपने मन की बात प्रोग्राम के अंदर ये कहा कि celebrate कीजिए September month को as a part of पोषण अभियान, because he is also working on Poshan Abhiyan, and to achieve the improvement for the nutritional status of children of 0 to 6 years, adolescent girls ho gai, pregnant women ho gai, lactating mothers ho gai, and means in next 3 years ke andar unke nutritional status mein improvement lekar aani hai. Ye Poshan Abhiyan ka theme hai. Name the e-commerce portal that is to be launched by Government of India in order to achieve revenues of around rupees 10 lakh crore in 2 to 3 years. So the correct answer is Bharat Craft. And ye micro, small and jo medium enterprises ke jo minister hai, Nitin Gadkari ji, unhone state kiya hai, kaha hai ki government plan kar rahi hai ek aisa e-commerce portal banana, ताकि जो रिवेन्यूज़ हैं वो 10 लाख करोड़ तक अर्न किए जा सकें अगले 2-3 सालों में. एंड ही स्टेटेड एट द 200th लिस्टिंग, दैट इज़ मुंबई महाराष्ट्र के अंदर उन्होंने एक नेम दिया, दैट इज़ वॉन्डर फाइब्रोमैट्स. ओके, नेम ध्यान रखिएगा, वॉन्डर फाइब्रोमैट्स. तो फाइब्रो को आप फाइबर थोड़ा रिलेट करके आप याद रख सकते हैं, दैट इज़ फॉर द माइक्रो, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस. Name the organization that has permitted to use the Aadhaar based
bank mandated KYC, that is know your customer, to avoid repetition the process of the customer. So the correct answer is non-banking financial commission companies. Sorry, इसका मैं explanation आपको दिखाती हूँ. जो finance minister हैं फिलहाल निर्मला सीतारमन, उन्होंने notify किया है कि जो भी non-banking financial companies हैं उनको allow किया जाएगा कि वो आधार के based पर अपने जो bank mandated KYC होते हैं उनको use कर सकते हैं, ताकि बार बार customers को वो process से ना गुजरना पड़े. इससे जो credit की जो process होगी वो simplify होगी. And इसका background ये है कि government ने जो prevention of money laundering एक्ट है उसको अमेंड किया है, जिसकी वजह से डिजिटल केवाईसी भी अलाउ हो गया है. सो ये जो अमेंडमेंट है, इट इज़ हेल्पिंग द बैंक एंड द नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज कि वो कस्टमर का डाटा इलेक्ट्रॉनिकली ले लेंगे एंड सभी डिटेल्स मिल जाएंगी थ्रू केवाईसी. सो इट विल नॉट बी अलाउड टू डू अगेन एंड अगेन एंड टू इट विल मेक अ प्रोसेस ईजियर. वेयर वॉज द इंडियन कोस्ट गार्ड एंड यूनाइटेड स्टेट्स कोस्ट गार्ड स्ट्रैटन टुक पार्ट इन एन इंडो यूएस सी जी ज्वाइंट एक्सरसाइज हेल्ड. सो द करेक्ट आंसर इज चेन्नई. कोस्ट गार्ड कोस्टल एरिया है एंड ICG ने, दैट इज़ इंडियन कोस्ट गार्ड, एंड USCG ने, दैट इज़ यूनाइटेड स्टेट्स कोस्ट गार्ड ने, दोनों ने मिलकर ये चेन्नई कोस्ट पे काम किया है. एंड दोनों ही कंट्रीज़ आप बोल सकते हैं, US का भी एंड इंडिया का भी कोस्ट गार्ड, दोनों ही मिलकर क्या करेंगे, बे ऑफ बंगाल से 5 नॉटिकल माइल्स, एंड आसान शब्दों में आपको बताऊं तो दे विल टुक पार्ट इन द एंटी पायरेसी एंड फायर फाइटिंग ऑपरेशंस. ओके, इन पर मिलकर ये काम करेंगे. तो इस तरीके के एयरक्राफ्ट ये बनाए जाएंगे. सैटेलाइट सर्वेलेंस ऑफ शिप्स प्लान बिटवीन इंडिया एंड, सो द करेक्ट आंसर इज फ्रांस. अभी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी फ्रांस भी गए थे एंड इंडिया एंड फ्रांस ने, दोनों ने मिलकर 10 लो अर्थ ऑर्बिट सैटेलाइट्स बनाने का सोचा है, जो कि प्रोवाइड, एंड लेट मी शो यू द एक्सप्लेनेशन आल्सो. एंड दिस इज़ बेसिकली द सैटेलाइट बेस्ड ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन सिस्टम, जो डिटेक्ट करेगा, आइडेंटिफाई करेगा एंड ट्रैक करेगा कि अगर इंडियन ओशियन रीजन के अंदर अगर कुछ भी एग्रेशन, टेररिज्म, पायरेसी, स्मगलिंग जैसा कुछ भी अगर दिखता है या सोर्स ऑफ ऑयल स्लिक्स, सो इट विल हेल्प इन दस. तो इस तरीके की सेटेलाइट होगी. एंड ये जो कॉन्स्टलेशन बेस्ड कम्युनिकेशंस होते हैं, टेली कम्युनिकेशंस होते हैं, रडार होते हैं, दे विल हेल्प इन द ट्रैकिंग द शिप्स कंटिन्यूसली. दिस कंट्री टेस्ट न्यू सुपर लार्ज मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर. सो द करेक्ट आंसर इज नॉर्थ कोरिया. एंड लेट मी शो यू द एक्सप्लेनेशन. एक नया डेवलप्ड सुपर लार्ज मल्टीपल रॉकेट लॉन्चर बनाया है नॉर्थ कोरिया ने एंड इसको टेस्ट भी कर लिया गया है, सुपरवाइज किया है नॉर्थ कोरिया की सुप्रीम लीडर किम जोंग उन ने. एंड इट वाज मेड 2 डेज, मतलब जब साउथ कोरिया ने अनाउंस किया दैट वो अपना टर्मिनेशन कर रहे हैं जापान के साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग का, एंड देयर वर सम ट्रेड डिस्प्यूट्स बिटवीन द US एंड साउथ कोरिया, तब नॉर्थ कोरिया ने ये चीज़ क्या की, अनाउंस की. लॉन्चर को डेवलप कर लिया गया है, टेस्ट कर लिया गया है. एंड येस, अगेन दिस इज़ अ स्मॉल स्केल मिलिट्री ड्रिल होगा ये. Where did 2019 Indo-Pacific Chiefs of Defence Conference will be held? So it will be held in Thailand. And the last question is Women's Equality Day 2019 observed on August 26. And color kya hai iska? Color iska rakha gaya hai purple. Okay, Women Equality Day jo 26 August ko observe kiya gaya tha, uska jo color hai wo kya rakha gaya hai? Purple rakha gaya hai. एंड थैंक यू सो मच. आज का जो क्वेश्चंस थे वो ज़्यादा आप साइंस एंड टेक से रिलेटेड लगा सकते हैं, बट अगेन दीज क्वेश्चंस आर वेरी इंपॉर्टेंट. चाहे आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो कंटिन्यूसली आप वीडियोस को देखें. कुछ अगर आपको नहीं समझ में आता है देन यू कैन राइट डाउन इन द कमेंट सेक्शन. कोई सजेशन हो तो भी आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं. थैंक यू सो मच.